पबजी में M416 सबका फेवरेट गन है, मेरा भी फेवरेट है। इस गन से खेलना सबको पसंद लगता है क्योंकि इस गन से खेलने में आसानी होती है और रिकॉइल कम होता है और ये एनिमी को भी जल्दी से मार देता है। सो आज मैं इस वीडियो में M416 गन का साउंड का वीडियो बनाया है, जिसकी ऑडियो आप डाउनलोड करके अपने पबजी गेम में यूज कर सकते हो यूट्यूब वीडियो के लिए। इससे पहले स्वागत है दोस्तों आपका हमारे डेड गेम जोन यूट्यूब चैनल में, और आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा M416 का साउंड इफेक्ट, जिसको आप यूट्यूब में यूज कर सकते हो इसकी ऑडियो डाउनलोड करके। सो वीडियो पे चलते हैं। देखो यहाँ पर M416 का गन है, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर उसका पिकअप साउंड भी आपको मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे बंदे हैं जो गोलियां चला रहे थे, उसके लिए मैं थोड़ी थोड़ी वेट करके इसके साउंड को रिकॉर्ड किया। इसकी जो एक्सटेंडेड का साउंड, इसको भी मैंने रिकॉर्ड किया है। फिर यहाँ पर मैंने एक लेवल 3 का बैग को पिकअप किया, जिसका साउंड भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। फिर एक सप्रेसर, और फिर एक कंपेंसेटर। फिर मैं आया बुलेट के पास, बुलेट का साउंड रिकॉर्ड करने के लिए। फिर यहाँ पर आपका स्कोप का साउंड भी मिल जाएगा, पिकअप का। का और यहाँ हमें सब कुछ मिल गया। फिर मैं क्या करता हूँ, इस जो एरिया है, ये एरिया से थोड़ा बाहर जाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा अदर प्लेयर्स है, उनका साउंड थोड़ा आ रहा था, इसीलिए मैं बाहर जाके इस साउंड को रिकॉर्ड किया। फिर मैंने दोस्तों जो यहाँ पर ऑटो और सिंगल जो ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पर भी मैं उसको चेंज करके इसका रिकॉर्ड किया। सप्रेसर या फिर कॉम्पनसेटर कुछ भी नहीं लगा है, और खाली में M416 को यूज करना चाहा। यहाँ पर आपको एक सिंगल शॉट का साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। और जब विदाउट कंपनसेटर या सप्रेसर आप ऑटो को यूज करते हो, तभी उसका साउंड इफेक्ट।
फिर अगर जब एनिमी पास आ जाता है तो यहाँ पर जो स्पीड से आप सिंगल शॉट में यूज करते हो गन, उसका साउंड इफेक्ट। यहाँ पर आपको रीलोड का भी साउंड इफेक्ट मिल जाएगी। जब आप MP16 में सप्रेसर का यूज करते हो तभी उसका साउंड इफेक्ट सिंगल में कैसा होता है। फिर सप्रेसर यूज करके ऑटो का साउंड इफेक्ट। देन आप स्कोप चेंज करने का साउंड। सुनिए। और जब आप स्कोप को ऑन ऑफ करते हो, जूम इन और जूम आउट करते हो, उसी वक्त का साउंड। फिर कंपेंसेटर यूज करके फिर जब आप कंपेंसेटर को यूज करते हो उसका साउंड। दोस्तों यहाँ पर गोलियां खत्म हो गई तभी उसका साउंड इफेक्ट आप सुन सकते हैं। यहाँ पर आप ड्रॉप का साउंड भी सुन सकते हो। सो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा और आपके काम की है तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर वीडियो किसी को शेयर करना है तो शेयर कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग।